आज हम दिखाते हैं आपको मेट 10 लाइट की अनबॉक्सिंग। ये है Huawei मेट 10 लाइट और ये है इसका वारंटी कार्ड, और जो 15 फरवरी 2018 से स्टार्ट होना है और 15 फरवरी 2019 तक है। और ये है इसकी स्पेसिफिकेशन वगैरह। 64 GB रोम है और रैम है इसकी 4 GB और ब्लैक कलर है ये। और इसकी हम करते हैं अनबॉक्सिंग। ये इसकी अनबॉक्सिंग। निकालते हैं ये हमारी निकल आएगी डिवाइस। और ये है जी आउट ऑफ क्लास डिवाइस मेट 10 लाइट। हम इसे साइड पे रख लेते हैं और पहले हम इसका बॉक्स चेक कर लेते हैं कि बॉक्स में क्या है। ये है सिम इंजेक्टर टूल, और ये है इसमें चार्जर। ये है इसका चार्जर, इसकी रेटिंग है जी 2 एम्पेयर की। ये इसकी 2 एम्पेयर की रेटिंग है। ये फास्ट चार्जर तो नहीं है, लेकिन फिर भी नॉर्मल चार्जिंग से अच्छी करेगा। और ये है इसकी नॉर्मल USB, ये टाइप C नहीं है, नॉर्मल USB केबल। और ये है इसकी हैंड फ्री। ये हैंड फ्री भी अच्छी क्वालिटी के हैं। और इसमें डब्बे में और कुछ भी नहीं है। ये में से रख लेते हैं साइड पे। और इसमें है ये इसका कवर वगैरह। और ये इसकी गाइड वगैरह है जो कि इंग्लिश लैंग्वेज में है। ये कोई यूज़ वगैरह तो करता नहीं है। अच्छा, ये है इसका पाउच। और ये Huawei वाले जो साथ देते हैं, ये Huawei वाले साथ देते हैं इसका पाउच। ये अच्छी बात है कि मार्केट से अलहदा नहीं लेना पड़ता, नहीं तो मार्केट में 150-200 रुपये का ये पाउच मिलेगा आपको। ये हमें इसे रखते हैं साइड पे। ये हो गया डब्बा। ये इसकी कोई गाइड साइड पे रखे हैं। और ये इसे साइड पे रखते हैं। और ये अपनी डिवाइस को चेक करते हैं। ये भी डिवाइस, ये इसी अनबॉक्सिंग करते हैं। ये है जी मेट 10 लाइट। ये है सीरियल नंबर। वाओ ब्यूटीफुल। ये इसका फ्लैश है और ये डबल कैमरा। ये फिंगरप्रिंट सेंसर। ये है ओवरव्यू। ये सिम इंजेक्टर टूल। और ये है इसकी स्पीकर वगैरह। और ये हेडफोन जैक और माइक्रोफोन। और ये इसका पावर की। और ये वॉल्यूम बटन है। अब इसे ऑन करते हैं। ये ऑन हो गया। ये चीज़ की है, ये चीज़ का सेट। अगर आपने इसकी और भी रिव्यू देखना चाहते हैं, इसकी गेमिंग रिव्यू, इसकी स्पीड वगैरह, इसकी गेमिंग रिव्यू और इसकी स्पीड वगैरह, और अगर किसी डिवाइस के साथ इसका टेस्ट देखना चाहते हैं तो
स्पीड टेस्ट देखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल हमारे यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। मेहरबानी, थैंक्स, अल्लाह हाफिज़।